तो अभी 5:50 है टाइम और मैं जा रहा हूँ जिम। 6 बजे की क्लास है क्रॉसफिट की। सो लेट्स सी, लेट्स गो देयर। पहली बार मैं जिम जा रहा हूँ आई थिंक 3 हफ्तों में। मैंने बैक पुल कर दी थी अपनी एक चेयर उठाते हुए, सो आई कुडंट इवन मूव प्रॉपरली पहले हफ्ते के लिए। सो इट्स द फर्स्ट टाइम आई एम गोइंग टू द जिम। लास्ट 2-3 सालों में आई हैव नेवर बीन दिस अनफिट एज आई एम राइट नाउ। मेरे होप थे कि स्टैनफोर्ड आने के बाद आई विल बी रेगुलर विद जिम, बट दैट हैज नॉट हैपेंड एंड आई एम होपिंग टू चेंज दैट फ्रॉम टुडे। इसलिए 6 बजे आ गया हूँ इधर। कौन है सर? लूंड्री नहीं चाहिए। डन। इतना बुरा नहीं था, इट वॉज आई टुक इट वेरी लाइटली, ज़्यादा मैंने मेहनत नहीं करी, बट इट वॉज ग्रेट क्योंकि आई एम वर्किंग आउट फॉर द फर्स्ट टाइम आफ्टर माई इंजरी। आई रियली लाइक इट। लेट्स गो। So this is it. Welcome to my house. Welcome to this Q&A. In this video, मैं कोशिश करूँगा जितने भी questions आपके आंसर कर सकता हूँ। This is actually the room जहाँ मैं अपने videos record करता हूँ। That's the camera. ये रहा mic. ये नई light है। And these are 3 posters. और ये posters की कहानी ये है कि इन तीनों देश में मैंने सबसे ज़्यादा time spend किया है। Obviously India में, फिर सिंगापुर में जहाँ मैंने अपनी अंडर ग्रेजुएशन करी, और फिर म्यांमार में जहाँ मैंने 3 साल काम किया, और अभी मैं हूँ US में। सो इट्स लाइक टेकिंग अ पार्ट ऑफ मी फ्रॉम द 3 countries वेयर आई स्पेंड मोस्ट टाइम विद मी वेरेवर आई एम। तो आप लोगों ने ट्विटर पे और YouTube स्टूडियो पर अपने क्वेश्चंस पूछे थे, सो आई ट्राई टू गो थ्रू दैम। एक लिस्ट बना रहा हूँ सारे क्वेश्चंस की जो मुझे आंसर करने हैं इस वीडियो में। राजेश, You're in the Q&A. Oh. Oof, finish हो गए सारे calls. अब मेरी है class आधे घंटे में, so I'm going to shower and then go for my class. Okay, अब हो गए ready. Now let's go to school. Parking नहीं मिली. What class is this? HR 2.0. Okay. Shibs, why were you late for... ek ghanta late ki thi? Because I had a meeting, because I'm about to be featured on a panel for Forte, all about women empowerment, so you should definitely check it out. So I had my onboarding call for that. You have something to like talk about? So this is... Yeah. Okay, the angle is bad. Okay, no, this Next 7! So today is the last day of our first year MBA class. Let me do it. 8:32. Today is the last day of our MBA 1 year. 8:57. This is the last day of MBA 1, which is crazy because it feels like it's just been a month or so. Teresa, you're in my vlog. Be funny. Are you doing a day at the GSB? Yeah. Oh my gosh, that's so cool. I have to take their photo now. Wow. And he's here in the vlog. I'm in the vlog? I don't think. Oh, you're already in the vlog. Come, what shall we eat? Can I get tofu with brown rice for you? Last day of school. Ab hum ghar wapas ja rahe. Because we have to take photos of our room before we can post and ask people to sublet. If you want an apartment in Palo Alto for the summer, please let us know. What? The logo. Oh, I don't want people to know my address, but let me drive to my house and show them exactly where it is. You do know that I'll show the garage, right? So I don't cook a lot. Actually, I don't cook at all. And I didn't make such good food. But I make amazing protein smoothies, so that's exactly what I will make for myself abhi. So milk, strawberry, peanut butter, protein powder, espresso shot,
Amazing. Okay, so now let's try to answer आपके कुछ Q&A questions. तो एक question है, where are you from really? I was born and brought up in Delhi, but my mom is from Alwar, जो एक छोटा सा शहर है राजस्थान में, and my dad's from Nadbai, जो एक छोटा सा गांव है. A lot of the questions that were asked to me were about कि आप research कैसे करते हो या where did you study etc. And I've covered most of those questions in a previous Q&A. So if you want to get an answer to those questions, the link is in the description. Here's the video, so you can click and check it out. Fir next question hai ki, how do you find the time to make these videos while you're doing your MBA and also doing your academics? So to be honest, bahut difficult raha hai manage karna between coursework aur soch, and which is why I think like my team has just played such an important role to grow the channel and to just produce videos, क्योंकि कई बार मेरे पास time इतनी होता. So the researchers, the editors, community managers, subtitlers, like they just like they are running with the channel. Obviously मैं review करता हूँ and I help them ideate and shooting, but I think I wouldn't have done it without them. And it's also like मेरे लिए सोच एक priority है, like I love making these videos, so जो भी important होता है तुम्हारे लिए like आप टाइम निकालते हो उस चीज़ के लिए. Now during this time, I was just trying to figure out Photoshop, क्योंकि मुझे एक Instagram post डालना था 1 million celebration के लिए. This is that post. This is a good plug for Instagram. If you haven't followed me on Instagram, please do follow. So anyway, मैं बस Photoshop सीखने की कोशिश कर रहा था ये post create करने के लिए. अब मैंने Photoshop use तो बहुत बार किया है thumbnails वगैरह बनाने के लिए, but I've never been comfortable with it. This is why I'm also taking a Photoshop class on Skillshare, who have also sponsored this video. Ab Skillshare ek online learning community hai jahan hazaron classes hain kai creative topics par, chahe wo storytelling ho, animation ho, productivity ho. Ab ye sari classes ad free hain aur inko industry leaders ne curate kiya hai. अब इस क्लास के बारे में सबसे खास बात थी कि 2 घंटों के अंदर आपको एक अच्छा बेसिक आइडिया मिल जाता है फोटोशॉप के बेसिक्स के बारे में. और ये बस फोटोशॉप के बारे में नहीं है, मेरे एडिटर्स मुझे बता रहे थे कि वो इलस्ट्रेशन की क्लासेस ले रहे हैं स्किल शेयर पर कस्टम इलस्ट्रेशन बनाने के लिए. तो मैं तो स्किल शेयर यूज करता ही हूँ, पर मेरे टीम मेंबर्स भी यूज करते हैं अपने क्रिएटिव स्किल्स और डिवेलप करने के लिए. और इसी वजह से मैं आपको भी स्किल शेयर रेकमेंड करना चाहता हूँ. स्किल शेयर सब्सक्रिप्शन की एक अच्छी बात यह है कि आपको उनकी पूरी लाइब्रेरी ऑफ क्लासेस की एक्सेस मिलेगी, वो भी एड फ्री. स्किलशेयर की एनुअल सब्सक्रिप्शन की कॉस्ट करीब 1800 रुपए से भी कम है, जो एक महीने का हो गया 150 रुपए. अगर आप 150 रुपए से ज्यादा का तो हम कई बार ऑनलाइन ऑर्डर ही कर लेते हैं. स्किलशेयर कोई एनुअल सब्सक्रिप्शन नहीं है, बल्कि एक जरिया जिससे आप अपनी प्रोफेशनल डेवलपमेंट में इन्वेस्ट कर सकते हैं. तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है आप लोगों के लिए. पहले 1000 लोग जो उस लिंक के जरिए अकाउंट बनाएंगे उनको एक फ्री 1 मंथ ट्रायल मिलेगा. तो उस लिंक को क्लिक कीजिए और अपनी क्रिएटिव जर्नी स्टार्ट कीजिए. What are your takeaways from traveling throughout the US? What do they do well that we can learn from? It's a good question. I mean, I don't know ki mere paas US, like to be honest, maine US itna travel nahi kiya hai. Abhi main California mein hu and California is like a big bubble, especially Stanford is such a big bubble. One thing that I've learned from California is ki I don't feel like a foreigner here. Like maan lo agar main supermarket mein hu और मेरे साइड में कोई खड़ा हुआ है, उनसे बात कर रहा हूँ, लाइक ऐसा नहीं लगता कि मैं फॉरेनर हूँ और वो लोकल है. लाइक एवरीवन ट्रीट्स यू इक्वली. आई थिंक इट्स अ फंक्शन कि कैलिफोर्निया बहुत ओपन कल्चर रहा है. देर आर अ लॉट ऑफ पीपल हु वर्किंग फ्रॉम अदर कंट्रीज हु आर नॉट अमेरिकन, एंड सो आई नेवर फेल्ट दैट आई वॉज बींग ट्रीटेड इन अ डिफरेंट वे. आई थिंक दैट्स वन थिंग दैट आई हैव रियली अप्रिशिएटेड इन कैलिफोर्निया. एंड आई थिंक इंडिया में मे बी वी जस्ट नॉट यूज टू हैविंग पीपल बाहर के. ऑब्वियसली टूरिस्ट आर लाइक कम्प्लीटली डिफरेंट, अगर आप गोवा जाओ या फिर जयपुर जाओ या फिर दिल्ली जाओ जो टूरिस्ट लोकेशन है, बट इन अदर प्लेसेज आई वुड इमेजिन दैट इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर फॉरनर्स टू एडजस्ट टू इंडियन सोसाइटी. फिर है कि आफ्टर योर MBA वॉट विल यू डू, विल यू रिटर्न टू इंडिया और सेटल इन द US? तो इन टर्म्स ऑफ पहला क्वेश्चन, वॉट विल यू डू, आई नो कि मुझे ऑन्टरप्रनरशिप परसू करनी है, तो ऐसा नहीं है कि मैं सोच छोड़ूंगा या फिर ये वो, पर मैंने कभी ये नहीं सोचा कि मुझे बस यूट्यूबर बनना है अपनी लाइफ में. आई थिंक लाइक आई लाइक मेकिंग कॉन्टेंट ऑन यूट्यूब, बट आई वॉन्ट टू डू अदर स्टफ एंड लर्न एंड चैलेंज माई सेल्फ. वन थिंग दैट आई एम फॉर एग्जाम्पल वर्किंग ऑन और जहाँ मैं इंटर्नशिप भी कर रहा हूँ समर, वो एक Web3 स्टार्टअप है. So I'm trying to just get experience so that ultimately I can build a startup
एंड बिकॉज आई मुझे बहुत मज़ा आया जब मैंने सोच एकदम स्क्रैच से बनाया, मतलब स्टार्टिंग से बनाया. रियली लाइक बिल्डिंग अ टीम एंड बिल्डिंग सोच, एंड आई वॉन्ट टू री एक्सपीरियंस दैट इन अ कम्प्लीटली डिफरेंट सेटिंग. सो दैट इज़ वाई आई केम टू स्टैनफर्ड, क्योंकि इधर इतना फोकस है एंटरप्रेन्योरशिप में. इन टर्म्स ऑफ इंडिया और यू एस, आई डेफिनेटली डोंट वॉन्ट टू सेटल इन द यू एस फॉर द लॉन्ग टर्म. आई वॉन्ट टू मूव टू इंडिया, पर आई एम ओपन टू स्टेइंग इन द यू एस एक दो साल के लिए टू गेट एक्सपीरियंस. अगर मान लो हम इधर मैं अपनी इधर कंपनी स्टार्ट करता हूँ या फिर जॉब कर रहा हूँ, सो आई एम ओपन टू दैट फॉर एक दो साल. पर अल्टीमेटली आई वांट टू गो बैक टू इंडिया, मे बी नॉट इमिजिएटली, मे बी नॉट नेक्स्ट ईयर, पर दो तीन साल में. फिर अगला क्वेश्चन है, डोंट यू फील डिसकनेक्टेड अबाउट द टॉपिक्स यू कवर इन योर वीडियो ऑन अ पर्सनल लेवल बिकॉज यू हैव नेवर गॉन थ्रू और लिव्ड इन अ पुअर एनवायरमेंट ऑनेस्टली. सो ये बात सच है, और मैंने पिछले अपने क्यू एन ए वीडियो में भी बात करी थी कि मैं बहुत प्रिविलेज फैमिली से हूँ, मेरे पास इतनी लग्जरी सी ग्रोइंग अप विच मोस्ट इंडियंस डोंट हैव. सो आई डू फील कि थोड़ी इट्स वियर्ड कि मैं सब ऐसी चीज़ों पर कॉमेंट कर रहा हूँ वैन आई कम फ्रॉम अ प्लेस ऑफ लग्जरी एंड प्रिविलेज. सो येस आई डू फील वियर्ड, तो इसी वजह से आई ट्राई टू अवॉइड स्पीकिंग फ्रॉम द परस्पेक्टिव जो मान लो अनएम्प्लॉयड है, या फिर जो थोड़े गरीब खानदान से हैं, या फिर जो डिसएडवांटेज सेक्शंस ऑफ सोसाइटी से हैं. मैं उनकी तरफ से नहीं बोलता हूँ, आई ट्राई टू यूज़ एज मच एविडेंस एंड यूज़ रिसर्च टू प्रूव और टू आर्ग्यू अ पॉइंट, क्योंकि मुझे पता है कि आई हैव नॉट लिव्ड देयर लाइफ. मुझे आई डोंट नो व्हाट इट मीन्स टू बी रियली पुअर इन इंडिया और व्हाट इट मीन्स टू बी अनएम्प्लॉयड एंड आपके पेरेंट्स घर पर हैं और घर की EMI भी आपके बोझ पर है. तो ये सब चीज़ें मैंने एक्सपीरियंस नहीं करी. अब मैं शनीस को छोड़ने जा रहा हूँ, एक बर्थडे पार्टी में वो जा रही है एक फ्रेंड की. शी अनफॉर्चुनेटली नो आई एम जस्ट व्लॉगिंग. शी अनफॉर्चुनेटली कांट ड्राइव, सो आई वर्क एज अ हस्बैंड कम ड्राइवर फॉर हर. हाँ थक गए, पर मुझे अभी 2 or 3 स्क्रिप्ट्स रिव्यू करनी है, उसके बाद कुछ एग्ज़ाम्स हैं मेरे 2 दिन में. मोस्टली एग्ज़ाम्स के लिए एक्चुअली मैटर नहीं करता, क्योंकि इधर ग्रेड्स इतने मैटर नहीं करते, आपको बस पास होना होता है. ये मैटर नहीं करता कि ए है आपका, बी आ रहा है, फिर सी आ रहा है. पर एक कंप्यूटर साइंस का कोर्स है इंट्रो टू CS जो मुझे बहुत ही पसंद है, और एक्चुअली आई एन्जॉय दैट कोर्स, तो उसके लिए मुझे पढ़ाई करनी है. पर आई विल गो और कुछ खाना खाऊँगा अभी, and then continue working and listen to my friend's talk, and I'll tell you about ki talk kya hota hai. Stanford GSB mein ek tradition hai talk ka, to main bataunga. To main ek grocery store hai hamare ghar ke bahut paas, udhar ja raha hu impossible meat khareedne. Impossible meat basically fake meat hai jo bhi bahut popular hai, mujhe bahut pasand hai. First to main vegetarian hu, but I really like the taste of fake meat. आज वैसे मैंने स्टैनफोर्ड का बिल्कुल काम नहीं किया, एक 2 क्लासेस थी. पहली क्लास में तो और सब एडमिन काम किया, होमवर्क, दूसरी क्लास का होमवर्क किया, और सेकंड क्लास 3 बजे थी, पर मुझे 2 बजे शनीज ने बताया कि वो क्लास ऑप्शनल है, तो मैं उस क्लास में गया ही नहीं. और आज हमारा लास्ट डे था क्लासेस का, फर्स्ट ईयर की क्लासेस का. सेलिब्रेटेड द फर्स्ट ईयर ऑफ क्लासेस बाय नॉट गोइंग टू क्लास. तो टॉक एक ट्रेडिशन है स्टैनफोर्ड GSB में, जहाँ हर हफ्ते 2 लोग पूरी क्लास में अपनी लाइफ स्टोरी के बारे में बताते हैं. और लाइफ स्टोरी ऐसा नहीं कि मैंने रेज्यूमे नहीं पढ़ रहे कि मैंने ये जॉब करी फिर वो जॉब करी, बल्कि बहुत पर्सनल डिटेल्स अपनी लाइफ के बारे में, कि जिस घर में वो रहे वो कैसा था, उनकी फैमिली ने क्या फैमिली डिफ़िकल्टीज फेस करी, फैमिली में टेंशन्स, उनके गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के साथ टेंशन्स, या फिर उनके बॉस ने उनको कैसे ट्रीट किया, बेसिकली सारी डिफ़िकल्टीज या चैलेंजेस जिससे वो गुजरे, उन्होंने उनको कैसे क्रॉस किया एकदम पर्सनल लेवल पे. और ये आई थिंक बहुत ज़्यादा एक स्पेशल ट्रेडिशन है GSB का, एंड इट्स समथिंग जिस क्योंकि हम मिलते तो बहुत लोगों से, बट वी डोंट नो देयर स्टोरी, वी डोंट नो कि उन पे क्या बीती है, जिस
स्टेज पर वो आए हैं स्टैनफोर्ड जीएसबी में, ऑब्वियसली बहुत डिफिकल्ट जगह आना, बहुत लोग का नहीं होता एडमिशन, पर क्या क्या उन्होंने हासिल किया, क्या क्या मुश्किलों से गुजरे जिसकी वजह से वो अब इधर आ पाए, सो इट्स वेरी इंस्पायरिंग एंड यू गेट टू नो योर क्लासमेट्स एट अ पर्सनल लेवल. सो आई थिंक दैट्स व्हाई एवरीवन रियली एंजॉय दिस ट्रेडिशन और कोशिश करते हैं कि हर हफ्ते लोग जाएं और एक दूसरे की टॉक सुने उनके पर्सनल स्ट्रगल्स के बारे में, उनके अचीवमेंट्स के बारे में. बिफोर आई फिनिश आई जस्ट वांटेड टू टॉक अबाउट एक Q&A में क्वेश्चन था दैट आई एम एन इंट्रोवर्ट, हाउ डू आई डील विद इट. स्टैनफोर्ड में हमें कॉन्सेप्ट बहुत बार बताया जाता है लाइक पुश योरसेल्फ 15%, और उसका मतलब है बेसिकली कि मान लो अगर आप इंट्रोवर्ट हो तो ये नहीं है कि आप हर पार्टी में जाओ, आप 100 लोगों को मैसेज करो, आप हर इवेंट में जाने की कोशिश करो और सबसे बात करने की कोशिश करो. इंस्टेड वो कहते हैं कि डोंट पुश योरसेल्फ 100%, या इतना पुश मत करो कि यू विल ब्रेक. पुश योरसेल्फ 10% 15% ओनली, सो दैट यू डोंट फील अनकम्फर्टेबल. यू आर नॉट डूइंग समथिंग दैट इज़ नॉट नेचुरल टू यू, बट यू आर ऑल्सो चैलेंजिंग योरसेल्फ. ये नहीं कि आपको एक एक्स्ट्रोवर्ट की तरह पर्सनैलिटी डिवेलप करनी है टू मेक फ्रेंड्स या फिर टू सोशलाइज. नो, यू कैन बी एन इंट्रोवर्ट एंड मेक फ्रेंड्स. आई एम एन इंट्रोवर्ट, आई हैव बीन एन इंट्रोवर्ट फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम आई रिमेंबर, एंड आई हैव स्लोली डिवेलप्ड सम थिंग्स दैट वर्क फॉर मी. सो आई से नो अगर मेरे फ्रेंड्स मुझे बुला रहे हैं पर मेरा मन नहीं कर रहा है, आई से नो टू देम एंड आई एम ओके विद दैट. आई थिंक द गुड थिंग इज टू फाइंड वॉट यू आर कम्फर्टेबल विद. सो मे बी यू आर नॉट कम्फर्टेबल कि आप 20 लोगों के ग्रुप में लोगों से बात करो, वो ज़रूरी नहीं है. मे बी यू कैन जस्ट डू दैट इन लाइक ग्रुप्स ऑफ 2 or 3. तो आप 20 फ्रेंड्स के साथ ना जाओ बल्कि 2-3 फ्रेंड्स के साथ जाओ. मे बी आपको इन पर्सन मीटिंग थोड़ी ऑकवर्ड लगती है, सो यू कैन स्टार्ट टॉकिंग टू पीपल ओवर व्हाट्सएप या फिर ओवर डिस्कॉर्ड या ओवर अ जूम कॉल, आई डोंट नो. सो पुश योरसेल्फ 10% एंड ऑल्सो डोंट लूज द आइडेंटिटी दैट यू हैव, which is that you are an introvert. So, एक balance maintain करने की कोशिश करो. With that, thank you so much. Hope you like this Q&A/vlog, whatever. And see you in the next video. Bye.